ओ माँ। यहाँ पे का वो पेन होता है राइट, ये है ना पूरा। अब आपका कर्वेचर भी आपका कम हो गया है। जो एक नेचुरल कर्वेचर होता है ना, एक नेक में और एक लोब है, वो थोड़ा स्ट्रेट हो जाता है। ओके, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। थोड़ा और आगे, ये बैक पोजीशन थोड़ी। हल्का हल्का। हल्का। ओ माँ। यहाँ पे आया। ये देखिए, लेफ्ट वाला पैर थोड़ा सा आधा इंच जगह छोटा है, ये पैर पे ज़्यादा वेट है इसलिए। ये यहाँ पे लेकिन ना थोड़ा गैप कम हो जाता है बोन का, इसीलिए वो अलाइन हो जाता है। यस, हल्का रखो। सिर्फ यहाँ पे जैसे गैप कम हो गया ना बोन का, तो मैंने कैसा उनको इसको थर्स्ट देके फिर से गैप क्रिएट किया, जो उसका ओरिजिनल गैप होना चाहिए। तो वो गैप क्रिएट हुआ तो फिर से वापस वो बड़ा हो गया। हल्का। नहीं, एक्चुअली बोन के बीच में जो जेल होता है ना, गैप गैप में जो जेल होता है ना, वो जेल में ना नाइट्रोजन बबल्स फॉर्म हो जाते हैं, नाइट्रोजन गैस के बबल्स। तो जब बबल्स फॉर्म होते हैं ना, तो बोन्स के मोशन को रेस्ट्रिक्ट करता है, रेंज ऑफ मोशन कम होता है, स्टिफनेस जो फील होती है हमें, क्योंकि वो बीच में अगर बबल्स आ गए तो नड़ेगा ना ऐसा घूमने के लिए। लेकिन हम जो थ्रस्ट देते हैं ना, बोन्स को ऐसा खींचते हैं ना, तो गैप क्रिएट होता है, साथ ही साथ वो वॉल फूटते हैं, वो फूटने के बाद। तो लाइक हमारी लैंग्वेज में इसको बोन फास्ट बोलते हैं। कट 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 मतलब अभी योगा भी करे कुछ इनिशियल में हाँ। बहुत आवाज आती है। अंदर हुआ ऐसा, અહીંયા સુધી यहाँ से दिखियो नीचे અહીંયા से। હતો अब ना आपको पीछे लीन होना है, सामने। हल्का, ये मसला कुछ नहीं। લગી જાય થોડા ये ट्रेपेजिस सर्वाइकल के से, क्योंकि आपका यहाँ से जो सारी ब्लड है जाती है ना, ब्लड एक ट्रेपेजिस में जाती है और ब्रेन में जाती है। तो यहाँ से जो आपको सप्लाई होता है ना, यहाँ तक ठीक से नहीं पहुँच रहा था, और आपका लाइक ना ऑफिस में जो पोस्टर हाँ उसकी वजह से बैठने में से यहाँ से ये मसल इतना स्टिफ हो गया, क्योंकि शोल्डर भी जब मैं आपको किया ना करने की कोशिश किया,
तो उतना लेके ना फ्लेक्सिबल नहीं हो रहा है, क्योंकि ये मसल स्टिफ है, होने नहीं दे रहा है चीज़ें। ये एक्चुअली क्या होता है, जैसे हम बोल सकते हैं ना कि आप कोई वजन लेके ही चल रहे हैं ना, वो फीलिंग आ रही है हाँ, इसकी क्योंकि वजह से। मसल्स क्या होता है, रबर की तरह होता है। जैसे रबर आप स्ट्रेच करते हो ना, तो वैसे इसके अंदर जो मसल्स के अंदर जो रेसा रेसा होता है ना मसल्स का, हाँ, उसमें बहुत सारी लाइंस होती है, हाँ। रेसा होता है, वो लिटरली स्ट्रेच होता है ऐसा। तो अगर मसल फ्लेक्सिबल नहीं है ना स्टीफन, तो स्ट्रेच ज़्यादा नहीं होता है। अभी हम बैंड होते हैं ना, तो हम बैंड इसलिए हो पा रहे हैं क्योंकि अपने मसल स्ट्रेच हो रहे हैं ऐसा, हमें होने दे रहे हैं। पर जब मसल स्टिफ हो गए तो वो स्ट्रेच नहीं हो रहा है, तो हमें स्टिफनेस फील होता है। एंड जब आपको मसल्स जब वीक होते हैं ना, जैसे स्टिफ हो गया मतलब वो वीक हो गया, जैसे आपका लोअर बैक वीक हो गया, तो क्या होता है ना कि आप ज़्यादा देर खड़े नहीं रह पाते हो, क्योंकि हमारे बॉडी वेट जो वज़न है हमारी बॉडी का, वो मसल से उठाते हैं। मसल्स जब टायर्ड हो जाते हैं तो बोन्स पे शिफ्ट होता है। पर अगर मसल आपके वीक है या डैमेज है या स्टिफ है, तो वो ज़्यादा देर नहीं उठा सकते वज़न, और सीधा वज़न वो हड्डियों पे शिफ्ट कर देते हैं, तो हड्डियों में भी प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है, तो डिसअलाइनमेंट होना ये सब होता है। तो मसल्स को रिलैक्स रखना बहुत ज़रूरी है। तो पहले बोन को ठीक करते हैं, देन फिर मसल्स को भी ठीक करते हैं। ऐसा ये एक्चुअली बहुत सिंपल है, हाँ, पर यू नो समझ जाए तो बहुत सिंपल हाँ, है I कि हाँ know. मुझे क्या मेंटेन रखना है ऐसा। but it's really good. डायरेक्ट लग रहा है, अच्छा I लग रहा know. है। हाँ? Really hard.